दोस्तों आज 4 चीजों की आवाज। सबसे पहले ट्रेन जंक्शन से चलती है तो आवाज कैसे होती? ट्रेन अब आपके सामने तांगा। तांगा कैसे चलता जरा देखिएगा। अब आपके सामने यामा बाइक कैसे चलती है। अब आपके सामने कार स्टार्ट होती है, ब्रेक कैसे मार देती है देखिए चलती हुई। स्टार्ट हुई चली।